of the center and esteem. Care Center is also creating awareness among the young university students who are donating blood to save lives. So I think we have got to follow also what Quran says in this respect, that if you have saved the life of one person, it's like saving the life of the entire community. So I trust that all of you will support this good cause, and Allah will grant you success. As a chartered accountant, I have acted for billionaires in this country. I advise the setup of the Cromwell Hospital, for instance, one of them. And actually, you know, billionaires who are coming from Saudi Arabia, from all over the world. But none of them take anybody with them. It's only the good deeds which they are taking with us. So on this, I finish my, you know, statement. I hope you will trust me. Thank you so much. Thank you so much to Diki Saab, Ahme, Dawate, Dabunga, Janabe, Barrister, Qureshi Saab se, ko ki wo stage par tashreef laayein. और मैं दोबारा रिपीट करूंगा कि हमारे पास जरा टाइम, वी आर टाइम बाउंड अनफॉर्चुनेटली, तो प्लीज तशरीफ लाइए क्रिस साहब. जनाब डॉक्टर जफर खान साहब, चेयरमैन प्रेसिडेंट पाकिस्तान प्रोफेशनल एसोसिएशन इंटरनेशनल, और मुहतरम चौधरी साहब डिप्टी हाई कमिश्नर पाकिस्तान, अखबार मोहम्मद अखबार साहब, चेयरमैन काशिफ फाउंडेशन, मौजूद हजरात खवातीन हजरा, आज हम काशिफ अखबार की याद में यहाँ जमा हैं. काशिफ अखबार एक पुरअज़्म बच्चा था. वो अपने थैलेसीमिया मर्ज के साथ साथ अज़्म और हिम्मत का ज़खीरा साथ लाया. अपनी पैदाइश से 16 साल की उम्र तक बड़ी हिम्मत से इस मुज़ी मर्ज का मुकाबला करता रहा. इस दौरान उसकी दिली ख्वाहिश थी कि पाकिस्तान में थैलेसीमिया के मरीज बच्चों के इलाज के लिए अस्पताल बनाया जाए. वो अपने वालिद से कहता था कि मुझे लॉटरी का एक टिकट खरीद के दें, उससे जो पैसे मिलेंगे उनसे अपनी जिंदगी में एक अस्पताल बनाऊंगा. उस पुरअज़्म बच्चे ने अपनी जिंदगी में ऐसा अस्पताल तो नहीं बना सका, लेकिन ये अज़्म अपने वालदैन को दे गया. चुनाचे उन्होंने काशिफ अखबार की ख्वाहिश के मुताबिक काशिफ अखबार केयर सेंटर ट्रस्ट की बुनियाद रखी. इस ट्रस्ट की तशकील में जफर फार्मेसी के जनाब जफर खान साहब ने नुमाया किरदार अदा किया. काशिफ अखबार के लंदन और इटली में इलाज की बड़ी तवील दास्तान है. जनाब जफर खान इस दौरान पूरी तंदही के साथ जनाब मोहम्मद इकबाल और उनकी बेगम के साथ रहे, दामे दिल में सपने उनकी मदद करते रहे. अपनी फार्मेसी की तरफ से इंतहाई महंगी अदविया और इंजेक्शन फ्राहम करते रहे. काशिफ इकबाल थैलेसीमिया केयर सेंटर की तश्कील की एक बड़ी दिलखराश दास्तान है. पाकिस्तान में दौलतमंद हजरात ने जनाब मोहम्मद इकबाल को लेट डाउन किया, बड़ी बुरी तरह लेट डाउन किया. इस सिलसिले में मुतवस्सित तबका ही आगे आया और अब काशिफ इकबाल केयर सेंटर मुल्क में पूरी आवताब के साथ काम कर रहा है, जिससे काशिफ इकबाल की रूह को सुकून मिल रहा होगा. जब लोग खुलूस नीयत से किसी प्रोजेक्ट को लेकर आगे बढ़ते हैं तो अल्लाह ताला भी उसमें बरकत देता है और उसमें और उन्हें कामयाबी से हमकिनार करता है. हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के वक्त का वाकया है कि ज्यूश टेंपल में डोनेशन के लिए कलेक्शन बॉक्स रखा गया.
بخش نے پیسے متمول یہودی بخش میں پیسے ڈالتے ہوئے اپنی نمود و نمائش کا پوری طرح مظاہرہ کرتے تھے. اسی دوران ایک بڑھیا پھٹے پرانے کپڑے پہنے ٹیمپل میں داخل ہوئی. دامن کے ایک کونے میں کئی گرہیں لگی ہوئی تھیں. انہیں ایک ایک کر کے کھولا تو اس میں سے اپنے وقت کا سب سے چھوٹا سکہ نکلا. بڑھیا اپنے کانپتے ہوئے ہاتھوں کے ساتھ میں وہ سکہ کلیکشن باکس میں ڈال دی. متمول یہودی ہنسنے لگے. حضرت عیسیٰ نے کہا کہ اس بڑھیا کا عطیہ تمہارے کلیکشن سے تمہارے کل عطیوں سے برتر ہے کیونکہ اس نے اپنے پاس جو تھا سب کچھ دے دیا اور تمہارے پاس ابھی بہت کچھ باقی ہے. اس طرح حضرات چھوٹی سے چھوٹی رقم بھی فلوس کے ساتھ دی جائے تو بہت بڑی ہوتی ہے. کاشف اقبال کیئر سینٹر کے چیئر پرسن محمد اقبال, ان کی بیگم, ظفر فارمیسی کے جناب ظفر خان اور کیئر سینٹر میں کام کرنے والے ان لوگوں میں سے ہیں جنہیں خدا کے بندوں سے پیار ہے اور تھلیسیمیا کے شکار معصوم بچوں سے پیار ہے. ایسے ہی لوگوں کے بارے میں علامہ اقبال نے کہا تھا, خدا کے بندے تو ہیں ہزاروں, بنوں میں پھرتے ہیں مارے مارے, میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. ذرا حضرت ابراہیم ادہم کا ایک مشہور واقعہ ہے کہ ایک رات انہوں نے خواب میں دیکھا کہ ایک فرشتہ بیٹھا کچھ لکھ رہا ہے. دریافت کرنے پہ اس نے بتایا کہ وہ ان لوگوں کے نام کی فہرست تیار کر رہا ہے جو خدا سے محبت کرتے ہیں. بزرگ نے پوچھا کیا میرا نام بھی اس لسٹ میں ہے؟ فرشتے نے لسٹ دکھائی. بزرگ کا نام اس میں نہیں تھا. فرشتہ غائب ہو گیا. دوسری رات بزرگ نے پھر اس فرشتے کو دیکھا کہ ناموں کی لسٹ تیار کر رہا ہے. دریافت کرنے پہ بتایا کہ یہ ان لوگوں کی لسٹ تیار کر رہا ہے جن سے خدا محبت کرتا ہے کیونکہ وہ خدا کے بندوں سے محبت کرتے ہیں. بزرگ کو لسٹ دکھائی تو ان کا نام سرے پر لسٹ. اسی لیے علامہ اقبال نے کہا کہ میں اس کا بندہ بنوں گا جس کو خدا کے بندوں سے پیار ہوگا. شکریہ. Thank you so much. بہت شکریہ ریچی صاحب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث ہے کہ خیر الناس من ینفع الناس, خیر الناس من ینفع الناس. تم میں بہترین انسان وہ ہے, مسلمان انسان, جو انسانیت کے لیے مفید ہو. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ ہم ریگارڈلیس آف کریڈ, کلر, کلچر, کنٹری لوگوں کی مدد کریں. یہی دین ہے, یہی اسلام ہے, یہی سب کچھ ہے. اب میں بلا تاخیر انتہائی مختصر وقت کے لیے ریحانہ جبار صاحبہ پیٹرن رجسٹری کاشف اقبال تھلیسیمیا سینٹر سے گزارش کروں گا کہ وہ مختصر وقت کے لیے چند الفاظ. ریحانہ جبار, کام صحیح ہو رہا ہے.
बस फिर इनके साथ में चलती गई और जो अल्लाह ने मुझसे काम कराना था एक एक अल्लाह मैंने काम करा दिया मुझसे इनका छोटा बहुत छोटा से बड़ा बड़ी पुरानी सी बिल्डिंग थी और बहुत छोटी थी तो मैंने देखा कि एक बेड के ऊपर दो दो बच्चे ब्लड चढ़ते थे दो बच्चे रहते हैं उनके ब्लड दोनों साइड पे बचा रहे थे चार बच्चे मैं बिल्कुल आप बता नहीं सकती जब बच्चों को खून चढ़ता है तो बच्चे कितने बिलखते हैं और कितने बड़े दुखी और बड़े बेचारे परेशान हो गए उनका वो हाल देखा नहीं जाता है खैर फिर वो इन्होंने कहा कि जी बराबर में ज़मीन बिक रही मैंने कहा भाई ठीक है आप लें और फिर एस्टिमेट लिया फिर एक वीक के अंदर मैं आने वाली थी वो काम भी हो गया शायद अल्लाह के तारक मंजूर था और फिर उसके बाद जब बनाने का हुआ तो वो भी अल्लाह के शुक्र से काम बन गया वो मेरे तो अल्लाह का बस अच्छा काम अल्लाह मेरे कराना था क्योंकि हमारे ट्रस्टीज जो हैं इनके वो बहुत बड़े बड़े लोग हैं मैं तो एक मामूली सी चीज़ थी जो यहाँ से गई थी कुछ भी नहीं था मेरे पास लेकिन जो था वो खुलूस और अंदर अंदर की मेरी सोचें थी जो मुझे ले गई और मुझे इससे अच्छा अल्लाह मियाँ ने मौका दिया क्योंकि हमारे ट्रस्टीज जो हैं वो बड़े बैंकों के मालिक और बड़े बड़े सेनेटर्स बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं वो मैंने खुद देखा जब वो बिल्डिंग बनी और जब उसकी ओपनिंग हुई तो बेचारे कह रहे हैं कि भाई ये कब आई और कब बिल्डिंग बन गई और कब कैसे हो गई हम कहाँ थे क्योंकि उनकी तो ज़कातें भी इससे ज़्यादा निकलती हैं तो बस कराना था अल्लाह मैंने शायद मैं फिर भी कहती सिर्फ अंदर की चीज़ें जो होती हैं वही आपको आगे बढ़ाती हैं तो बस वो काम हो रहा है अच्छा शुक्र है बार बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इसमें कोई शक नहीं है छोटे छोटे बच्चे हैं और बच्चों की तादाद भी बहुत बढ़ गई है तो बस पहले तो सबसे बड़ी ये है कि बच्चे ये ऐसे बच्चे पैदा होने नहीं चाहिए इसके लिए बहुत कोशिशें हो रही हैं और जब तक ये बच्चे पैदा होने कम होंगे तभी इस चीज़ का खात्मा होगा और अभी होता नज़र नहीं आ रहा क्योंकि पाकिस्तान के आवाम जो है लोग जो है वो इस चीज़ को ले ही नहीं रहे कि ब्लड को टेस्ट शादी से पहले उनका ब्लड टेस्ट होना चाहिए उसको एक बड़ी गलत बात समझते हैं शादी से पहले अगर कह दिया जाए कि जी आप दोनों वो करके आए तो वो नहीं मानते रिश्ते ख़त्म हो जाते हैं वहाँ के जब किसी ने कह दिया कि जी ब्लड टेस्ट होगा तो रिश्ते ख़त्म करते तो अभी तक उन लोगों में वो शो नहीं आया मैं समझती हूँ बहुत सदियाँ लगेंगी ये कोशिश जो हो रही है आज से इसके इतने बहुत जल्दी आसान नज़र नहीं आते कि ये चीज़ पूरी हो शायद अल्लाह ताला कुछ करना चाहे तो कर सकते हैं बाकी बहुत कोशिशें हैं और बहुत से लोग मेरे साथ भी आई हैं मेरी बहुत अच्छी अच्छी दोस्त हैं जिन्होंने इसी बिल्डिंग में बड़े बड़े काम किए हैं हाँ जी बिल्कुल एक्सेल मशीन जो काफ़ी भारी महंगी और अभी अल्ट्रासाउंड की मशीन मेरी एक और दोस्त ने की है तो कर तो है बहुत से लोग काम और काम होता भी जाएगा इंशाल्लाह क्योंकि अब लोगों में अवेयरनेस बहुत आ गई है कि ये चीज़ जो हमारा पैसा है वो अल्लाह का दिया हुआ ठीक है और इसमें हमारा अल्लाह ताला ने जितना हमारे इस्तेमाल किया है वो हमारे वापिस सब अल्लाह का है अल्लाह के बंदों का है अब ये चीज़ें सबके दिलों में आ गई हैं और ये चीज़ अब बहुत ज़्यादा हो गई और पीछे की बात है कि पाकिस्तान इस वक्त इस तरह के चैरिटी के कामों में इस तरह के रफाई कामों में दुनिया के पाँचवें छठे नंबर पर इसलिए कि लोग हमारे पाकिस्तानी मुसलमान बहुत अच्छे दिल के लोग हैं और ये बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और करते रहेंगे इनमें ये चीज़ बहुत सराही जाता है बस जी मैं इससे ज़्यादा नहीं कुछ मुझे अचानक कहा कि आप खड़ी हो जाइए मुझे कुछ नहीं पता था कि मैं बोल अगर ये बगैर तैयारी के ऐसी तकरीर है तो तैयारी के साथ तो फिर काफी आप वक्त भी लेते हैं तो ये इट वर्क वेरी वेल टुडे विद आवर वेरी टाइट स्केड्यूल अब हमारी तरतीब ये बन रही है कि हमारे पास जो मुकर्ररीन हैं इसके बाद लाशारी साहब हैं हमारे फाउंडर प्रेसिडेंट जनाब सफर खान साहब उसके बाद मरियम साहिबा जो इसकी प्रेजेंटेशन देंगी और इकबाल साहब और उसके बाद इख्तितामी जो कलामात होंगे जनाब हफीज चौधरी साहब के होंगे और उसके बाद खाना है और अब मैं बला ताखीर मुल्तमिस हूँ जनाब मुश्ताक लाशारी साहब से कि वो तशरीफ लाएं और अपने ख्याल के साथ जनाब लाशारी साहब Your Excellency, خواتین و حضرات ظفر صاحب اور سب دوستو گڈ ایوننگ السلام علیکم
मैं तो सिर्फ आया था आपकी ऑडियंस के तौर पे, आप जैसे रिहाना बीबी ने कहा, रिहाना जब्बार साहब ने, और रिहाना जब्बार साहब आपने बहुत अपने वो क्या कसरे नफसी से काम लिया है। मुझे जो इकबाल साहब कान में बता रहे थे, आपने को 1.5-2 करोड़ रुपए और अभी 50 लाख की मशीन आपने भेजी है, तो इनके लिए एक और ताली है। आपकी टीम ने, आपने अपनी टीम का जिक्र किया, तो ये मैं समझता हूँ कि अगर हमारे पास रिहाना जब्बार जैसी कुछ और खवातीन और मर्द आ जाए तो फिर शायद थैलेसीमिया के और बहुत सारे बच्चों का फायदा हो जाए। और आज एक्चुअली इस महफिल में फारूक इधर आइएगा जरा एक मिनट के लिए, ये फारूक साहब के 3 बच्चे हैं और तीनों को थैलेसीमिया है, ये यहाँ पे हाई कमीशन में काम करते हैं। और मेरी इकबाल साहब से, मरियम से, इतमाद से, ये पहले भी जफर साहब से मिल चुके हैं, पिंडी में है, तो इनको आप जरा नंबर लेके और इनके बच्चों का देखिएगा। मैं समझता हूँ कि ये बीमारी नहीं होनी चाहिए, चूंकि भाई बस मेहरबानी फारूक साहब, ये बीमारी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, चूंकि दुनिया के तकरीबन तमाम ममालिक में खत्म हो चुकी है। मिडिल ईस्ट में हर बच्चे का शादी से पहले खून टेस्ट होता है, यहाँ वेस्टर्न वर्ल्ड में तो पैदाइश से लेके आपके मरने तक कई दफा खून टेस्ट होता है। हमारे मुल्कों में चूंकि ये चीज नहीं है, और गवर्नमेंट की तरफ से भी इस पे मैंने मेरी मुलाकात काशिफ से तो ना हो सकी, लेकिन इकबाल साहब से जब मुलाकात हुई तो हम हर साल 13 मार्च को उनकी डेथ हुई थी, तो हम जब भी ये आते हैं अगर 13 मार्च को, तो हम हाउस ऑफ कॉमन्स में एक अवेयरनेस इस तरह करते हैं। इस दफ़ा मैं शुक्रगुजार हूँ हमारे डिप्टी हाई कमिश्नर जायद हफीज चौधरी साहब का, कि बड़े शार्ट नोटिस पे, और आज आप देख रहे हैं कि हाई कमिश्नर साहब नहीं है, वो कहीं दूसरे इवेंट में गए हुए हैं, हम शुक्रगुजार हैं फिर कि इन्होंने दूसरे इवेंट छोड़ के और हमारे पास तशरीफ लाए हैं। और इनके स्टाफ के लिए, चूंकि हमारे प्रेस के आए थे यहाँ मुनीर साहब, उन्होंने मीडिया को बुलाया, ये आपके सामने मीडिया है, जियो है, सब यहाँ पे है, आज टीवी हमारे औसाफ वाले हैं, ये हाई कमीशन के फोटोग्राफर भी हैं, ये ले रहे हैं, ये अपनी तरफ से भी प्रेस ली। आज की इस महफिल का मकसद भी रिहाना जब्बार साहब यही था कि हम एक अवेयरनेस पैदा करें और लोगों को ये बताएं कि ये वो मर्ज है। मैं खुद थैलेसीमिया माइनर का कैरियर, मेरी जेब में कार्ड है, और लेकिन हमारे बच्चे माशाल्लाह, और मेरी शादी भी कज़न से हुई, ये आप सब जानते हैं कि इसके पीछे ये एक बैकग्राउंड है कि आप अगर कज़न से शादी करते रहें और उसके चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। और इकबाल साहब और उनकी बेगम साहबा भी माइनर दोनों चुके थैलेसीमिया का, और अगर 2 माइनर थैलेसीमिया के, ये बताएंगे सब चीज़ें आपको, लेकिन मैं मुख्तसर बता रहा हूँ, अगर दोनों हूँ तो फिर उसमें चांसेस बढ़ जाते हैं मेजर थैलेसीमिया, और अगर किसी बच्चे को मेजर थैलेसीमिया हो जाए तो फिर उसकी, जैसे पहले बताया गया यहाँ पे कि उसका बड़ा मुश्किल होता है, प्रेस साहब ने बड़ा एक्सप्लेन किया है, उसका मुश्किल होता है। इकबाल साहब ने चूंकि कई दफ़ा काशिफ इकबाल का जिक्र किया, हमारे पास जियो जंग के आसिफ डार साहब बैठे हैं, ये पहले दिन से हमारी इस कंपेन का हिस्सा रहे हैं, और इन्होंने बड़ा, हमारे 786 वाले हैं ये भी करेंगे, तमाम मीडिया के दोस्त जो बैठे हैं, मैं अब हर एक का नाम ना लूँ, आज भी है बाकी भी है, तो मैं समझता हूँ कि ये बड़ा इम्पोर्टेंट है। हमने हाउस ऑफ कॉमन्स में मिनिस्टर को भी बुलाया, और पाकिस्तान में ये KPK और सिंध में रेजोल्यूशन पास हो चुका है कि ब्लड टेस्ट होना चाहिए, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही। हमारी ये गुजारिश होगी हाई कमिश्नर और डिप्टी हाई कमिश्नर साहब से कि ये भी लिखे सेनेट के चेयरमैन को कि ये एक छोटी सी चीज़ है कि शादी से पहले ऑफिशियली जैसे निकाह नामा जरूरी है, इसी तरह ब्लड टेस्ट भी जरूरी करा दें, तो फिर हम थैलेसीमिया को पाकिस्तान में ख़त्म कर सकते हैं। चूँकि थैलेसीमिया के मरीज के जो बच्चे होते हैं वो तो जिस दर्द से और जिस मुश्किल से गुजरते हैं गुजरते हैं, और मासूम बच्चों को उस दर्द और उस कराहत से गुजरती हुई देख के बहुत दुख होता है। पेरेंट्स जिस उससे गुजरते हैं कि वो अपना सब कुछ बेच कर उन बच्चों की जान बचाना चाहते हैं, मैं समझता हूँ कि इसके लिए हमें गवर्नमेंट लेवल पे, पब्लिक लेवल पे, हर लेवल पे अवेयरनेस करनी चाहिए, और लोगों को, अपने रिश्तेदारों को बताना चाहिए, और कोशिश करनी चाहिए हम सबको कि हम अपने ना सिर्फ रिश्तेदारों को बल्कि दूसरों को बताएं कि ब्लड टेस्ट एक मामूली चीज़ है। आजकल ये इस पर ना कोई ज़्यादा खर्च आता है, ना कोई एक मुश्किल काम है, ये करा लिया जाए, और अल्लाह करे कि रिहाना सरवर सगा आप जैसे और भी ख्वातीन और मर्द हमारे मुल्क में आ जाएं, क्योंकि जब तक ये मर्द ख़त्म नहीं होती, हमें आप जैसे लोगों की और जफर साहब और इकबाल साहब जैसे लोगों की सख्त ज़रूरत है। अल्लाह ताला इकबाल साहब को कामयाब करे, जफर साहब की
यहाँ पे जो तंजीम है इसको भी और हमसे भी जो कुछ हो सकेगा यहाँ और वहाँ गवर्नमेंट लेवल पे लॉबी लेवल पे वो हम करते रहेंगे। आप सब दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया लाशारी साहब। अब मैं बला ताखीर दावते खताब दूंगा हमारे पाकिस्तान प्रोफेशनल एसोसिएशन इंटरनेशनल के रुए रवा बानी सदर, और मैं समझता हूँ कि सोशल जो और हेल्थ के हवाले से जितनी कंट्रीब्यूशन सफर साहब ने किए कि यहाँ से पाकिस्तान से लोग आते हैं तो वेरी माइनर थिंग लाइक एंटीबायोटिक्स, कभी आपको चाहिए तो विदाउट प्रिस्क्रिप्शन यू कॉन्ट गेट, तो आई नो इसका बसर मुझे पता है कि जो पाकिस्तान से लोग आते थे मेडिसिन के हवाले से उनको जो प्रॉब्लम्स होती थी उनकी कितनी खिदमात हैं, और इन्हीं खिदमात का जो है वो इतराफ़ जो है वो गवर्नमेंट ने भी किया, उनको एम बी से नवाजा गया। मैं गुजारिश करूँगा जनाब जफर खान साहब से कि वो तशरीफ़ लाएँ और अपने ख्याल से जफर खान साहब। मैं पाकिस्तान प्रोफेशनल एसोसिएशन इंटरनेशनल की जानिब से फख्र महसूस करता हूँ कि उन्होंने मुझे प्रेसिडेंट होने का एजाज़ दिया। हमारे जैसे हमारे डॉक्टर साहब ने बताया कि यहाँ बानी हजरात भी मौजूद हैं और आप सब इंतहाई मौजूद ख़वातीन हजरात, बहुत बहुत शुक्रिया आने का, और ख़ास तौर से योर एक्सीलेंसी चौधरी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने बहुत शॉर्ट टाइम में हमें अलाउ किया कि हम यहाँ ये महफिल सजा सकें। और पाकिस्तान प्रोफेशनल एसोसिएशन के बारे में तो डॉक्टर अजमल खान ने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि ये कोशिश थी हमारी 24 साल इस ऑर्गेनाइजेशन की को अमल में आए हुए हो गए हैं। इंशाल्लाह अगले साल हम सिल्वर जुबलीज की बनाएंगे। कोशिश ये थी कि सारे मुख्तलिफ जो प्रोफेशंस हैं उनको एक जगह जमा करके उनसे जो रोशनी निकले वो हम दूसरी ऑर्गेनाइजेशंस को बनाने में इस्तेमाल करें। थैलेसीमिया एक, जिस तरह डॉक्टर साहब ने पहले बताया, थैलेसीमिया एक हमारा काम है, इसके अलावा और भी बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो पाकिस्तान में हैं। कलेक्टिवली हमारे जो एसोसिएशन है उसके तहत और पर्सनली जो हमारे मेंबरान हैं यहाँ उनकी प्रोफेशनल काबिलियत और एक्सपर्टीज से जो हम मैक्सिमम फ़ायदा उठा सकते हैं पब्लिक गुड का, पब्लिक वेलफेयर का, तो वो हम इस्तेमाल करते हैं। और आपने हमारा मिशन तो पढ़ ही लिया होगा क्या है। थैलेसीमिया के बारे में मेरे ख्याल से बहुत कुछ बताया गया है। मुझे ताज्जुब है कि 22 साल हो गए हैं थैलेसीमिया की बुनियाद ये इस काशिफ इकबाल थैलेसीमिया केयर सेंटर की। काशिफ आया था बेचारा, कोशिश की यहाँ बहुत उसको बचाने की, उसकी ज़िंदगी की ज़िंदगी मुख्तसर लेके आया था। इकबाल साहब बताएंगे उस सीन को, जब वो उसका इंतकाल हो रहा था अस्पताल में था वो काशिफ, जब उसकी मैयत रखी हुई थी तो उस वक़्त इकबाल साहब ने मेरे गले लग के ये कहा कि मैं इसको ज़िंदा रखूँगा। मैं समझा कि ये जज्बात में बेटा का इंतकाल हो गया है, लाश पड़ी हुई है, तो ये जज्बात में ऐसी बात कर रहे हैं, लेकिन वो बात सही थी। तो इन्होंने उस वक्त ये अहद किया था कि मैं काशिफ को, इन्होंने कहा, लेकिन काशिफ जैसे और दूसरे बच्चे जो उस मर्ज़ में मुब्तला हैं उनको ज़िंदा रखने के बारे में कहा था, और बहुत सही किया। तो मेरी वालदा के कमरे में हम दूसरे दिन गए, वहाँ सोचा कि इसका नाम क्या रखा जाए, तो काशिफ इकबाल थैलेसीमिया केयर सेंटर बना। और फिर मुझे एजाज़ है कि फिर मैंने इनको चेयरमैन बनाया,
इनकी बेगम को वाइस चेयरमैन ताहियात, और बहुत अच्छा फैसला था। अब माशाल्लाह 22 साल में देखें कितने सेंटर बन गए, 7-8 सेंटर तो ऐसे हैं जिसमें फुल ब्लड ट्रांसफ्यूजन का इंतज़ाम है। और लाशाही साहब कह रहे थे कि टेस्ट बड़ा आसान होता है, टेस्ट आसान होता है और ख़ास तौर से किसी को इसको पैसे देने की ज़रूरत नहीं। ये काशिफ साहब की जो टीम है ये देहातों में, गाँव में, शहरों में जाती है, पाकिस्तान पूरे पाकिस्तान में जाती है और वहाँ फ्री टेस्ट करती है, तो कोई मसला ही नहीं है। हमें बहुत दिला है हुकूमत से सर कि इतनी बच्चों की जो मौतें हो रही हैं इसका जिम्मेदार कौन है? ये बच्चे जो सिसक सिसक के मरते हैं, देखिए रिहाना जब्बार ने खुद कहा कि उन्होंने जब बच्चों को देखती हैं, मैं ये बातें कई दफ़ा कर चुका हूँ लेकिन जज्बार क्योंकि मैंने भी देखा है, तो बच्चों को बड़ी तकलीफ होती है और बच्चे पैदा हुए हैं काय के लिए, मरने के लिए। हमें पता है कि वो बच्चे बड़ी मुश्किल से ज़िंदगी गुजारेंगे, उनको खून चढ़ाया जाएगा, खून के साथ साथ आयरन भी होता है, आयरन को निकालना पड़ता है, खून तो चढ़ाना ही होता है लेकिन आयरन को बॉडी से निकालना पड़ता है क्योंकि वो टॉक्सिक हो जाते हैं। और काशिफ की मौत खून न चढ़ने की वजह से नहीं हुई थी, उसकी मौत हुई थी आयरन इतना बढ़ गया था, इकबाल साहब बताएंगे आपको वो किस क्वान्टिटी में थे, 100-200 गुना ज़्यादा था जितना होना चाहिए, बहुत ज़्यादा था, उस टॉक्सिसिटी की वजह से उसकी मौत हुई, नाक से आँख से उसके बेचारे को खून निकला। तो इसके जिम्मेदार कौन है? ये गवर्नमेंट ये कर दे, कोई अनहोनी बात नहीं, ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान वाहिद कंट्री होगा ऐसा कानून बनाएगा, वो दूसरी कंट्रीज में है, ईरान है, मिडल ईस्ट में दूसरी कंट्रीज है जहाँ ये मसला है। उन्होंने कहा है कि शादी से पहले, निकाह नामे से पहले आपको ये टेस्ट कराना ज़रूरी है। और जिस तरह रिहाना जब्बार कह रही थी कि ये भी मसला है कि अगर कानून ना हो तो कहेंगे लड़की तो बीमार है, लड़का बीमार है, इसकी शादी नहीं होगी, आपको पता है हमारा कल्चर कैसा है, तो अगर कानून होगा तो वो कहेंगे नहीं नहीं भाई ये तो ज़रूरी है, टेस्ट कराना ज़रूरी है। और अगर ऐसे दो कैरियर्स हैं जिस तरह लाशारी साहब बता रहे थे कि अगर दो कैरियर हैं उनमें कोई सिम्टम्स नहीं होते हैं, वो ठीक ठाक होते हैं, लेकिन ऐसे दो कैरियर अगर शादी कर लेंगे तो 50% से ज़्यादा चांसेस हैं कि उनके जो बच्चे होंगे, इकबाल साहब और इनकी बेगम दोनों कैरियर, इनकी शादी हुई तो इनकी दो बेटी है, एक बेटी अभी आपके सामने आएगी आपको प्रेजेंटेशन देगी वो ठीक है, दूसरी बेटी भी ठीक, बेटा जो था वो फुल ब्लोन थैलेसीमिया कैरियर जो था जो यहाँ आया जिसका इंतकाल हो गया। तो ऐसे लोगों की शादी अगर पता हो कि हमारे बच्चों के साथ ये होगा तो कौन माँ बाप चाहेंगे कि उनका बच्चों के साथ इस तरह हो, तो वो फिर शादी नहीं करें, आसान है। लेकिन हमें ज़रूरत है हुकूमत के ताबुन की, उनकी मदद की, एक ऐसा लॉ बनाने की। तो ये आज का जो मकसद है अवेयरनेस है, आप सब लोग यहाँ है, मीडिया के बहुत मोहज़्ज़ हजरात यहाँ हैं, हमारे आसिफ दार साहब ने इस जंग में हमारे साथ रहे हैं, इन्होंने काफ़ी इस पे लिखा है और अवेयरनेस पहुंचाने की कोशिश की है। तो यहाँ जितने साफी हजरात हैं उनसे यही दरख्वास्त है कि वो इस बात पे जोर डालें। और मैं तो ये पूछता हूँ कि इस इनकी बच्चों की मौत का जिम्मेदार कौन, क्या हुकूमत का फर्ज नहीं है कि वो मुझको कुछ करे? क्या ये कत्ल के मदरात के बराबर कहा जा सकता है? शायद मैं सख्त अल्फाज कह रहा हूँ लेकिन ज़रूरत इस बात की है कि एक कानून बने और निकाह के वक्त ये टेस्ट होना ज़रूरी है, वरना निकाह नहीं होगा। तो इसी के साथ
मैं योर एक्सीलेंसी आपसे दरख्वास्त करूँगा कि आप गवर्नमेंट से कहें कि इन बच्चों की सिसकियाँ सुने और इनको मरने से बचाए। बानी सदर जनाब जफर खान साहब, तो जिस तरह उन्होंने फरमाया कि ये एक ऐसी मर्ज है, लेकिन हमने प्रोएक्टिवली अपना अपना किरदार अदा करना है, और मेरा ओपिनियन ये है कि इंस्टेड ऑफ कर्सिंग द डार्कनेस वी हैव टू लिट अ कैंडल, ये बहुत जरूरी है। अब मैं गुजारिश करूंगा मोहतरमा मरियम इकबाल से कि वो अपनी प्रेजेंटेशन दें, और उसके बाद मुख्तसर वक्त के लिए हमारे दरमियान होंगे इकबाल साहब, और उसके बाद हमारे डिप्टी हाई कमिश्नर साहब हिज एक्सलेंसी जायद हफीज चौधरी साहब का इख्तितामी खिताब होगा, और उसके बाद खाना होगा। जी मरियम, मेरा नाम मरियम आसिम है। मैं एज ए लैब एंड ब्लड बैंक मैनेजर काशिफ इकबाल थैलेसीमिया केयर सेंटर में उठी हूँ। इकबाल साहब की बेटी थी, काशिफ मेरे भाई थे, और बचपन से अब्बू के साथ उनको असिस्ट करती हूँ हर काम में, तो उनसे बहुत कुछ सीखा भी है। तो काशिफ इकबाल थैलेसीमिया केयर सेंटर के बारे में छोटी सी प्रेजेंटेशन कि बेसिकली हम अब क्या काम कर रहे हैं। आज 22 साल हमें हो चुके हैं, तो अब हमारा इदारा किस स्टेज पर है। ये काशिफ की कब्र है, काशिफ भाई की, यहीं पे उनको मुस्लिम बुरियर ट्रस्ट जो है पुली लैंड में वॉल्थर स्टोर में यहाँ उनको दफनाया था, और 1996 में जैसे कि आपको पता उनकी डेथ हुई थी। ये वो कमरा है जहाँ पे लंदन में हमने जफर साहब की वादा का जहाँ पे बुनियाद रखी थी इस हॉस्पिटल की, कि इस हॉस्पिटल को बनना है और थैलेसीमिया की आगाही पर हमने जाके काम करना है, इस मर्ज को रोकना है। ये हमारी मौजूदा बिल्डिंग है जो इस वक्त सेकेंड और अब थर्ड फ्लोर पे भी जाने वाली है, क्योंकि हमारा काम बहुत बढ़ गया है, और इस भी अब दोबारा से जबकि बदर रेहाना आंटी ने पूरी बिल्डिंग हमें रेनोवेट करा के कंस्ट्रक्शन करवा के दी है, अब इतना काम बढ़ गया, हो सकता है कि हम जो थर्ड फ्लोर है उसकी तरफ चले जाएँ। बच्चे बहुत बढ़ गए, ये हमारी एम्बुलेंसेज हैं जो कभी ब्लड के लिए दौड़ती हैं बच्चों के लिए, हम लोग कैंप्स करते हैं, यूनिवर्सिटीज कॉलेजेस में जाते हैं, लोगों से ब्लड की भी अपील करते हैं, क्योंकि ब्लड तो हमें लोगों से मिलेगा, मशीन हमें कोई ब्लड नहीं दे सकती। तो हमारे पास एम्बुलेंसेज हैं जो हमारी टीम को लेके जाती हैं, सारी पेशेंट्स की कोई एमरजेंसी हो जाए, किसी बड़े अस्पताल में जाना है तो उसमें भी हमें हेल्प करती हैं। ये हमारे पास इस वक्त फुल फ्लैश ब्लड बैंक है जो कि किसी मॉडर्न ब्लड बैंक से कम नहीं है, और सारी ऑटोमेटिक मशीन्स हमारे पास मौजूद हैं जो जहाँ पे हम बच्चों का ब्लड अरेंज करते हैं। बच्चे सुबह 9 बजे हमारे पास आते हैं पेशेंट्स थैलेसीमिया के, और उनके हम सैंपल्स वगैरह कलेक्ट करते हैं, लेबॉरेटरी में उनके सैंपल्स आते हैं, चेक होता है कि उनको आज ब्लड की ज़रूरत है या नहीं, तो हीमोग्लोबिन वगैरह का CBC होता है, एनालाइजर्स हैं हमारे पास, उसके बाद फिर ब्लड अरेंज होता है उनका, तो और सेम डे हम उनको ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं। अदरवाइज पाकिस्तान में ऐसा होता है कि बच्चे को एक दिन बुलाते हैं, उसको सैंपल कलेक्ट करते हैं, और उसको फिर नेक्स्ट डे दोबारा बुलाते हैं, तो जो एक पेरेंट्स आ रहा है वो छुट्टी करके आ रहा है ना, बाप जो आ रहा है तो उसको किराया भी चाहिए, अगर वो एक दिन आ रहा है कि नेक्स्ट डे फिर आएगा तो उसको दोबारा छुट्टी करना पड़ेगी। तो हम अपने पेशेंट को फैसिलिटेट करते हैं, जो पेशेंट आया एक दिन उसको सेम डे हम सारे ट्रांसफ्यूजन देते हैं। ये हमारा HP इलेक्ट्रोफोरेसिस का सिस्टम है, अगर आप किसी बड़े अस्पताल से हमारे टेस्ट करवाएं, थैलेसीमिया का टेस्ट होता है HP इलेक्ट्रोफोरेसिस का, तो उस बाहर से आप कराएं तो आपको 3200-4000 की कॉस्ट आती है, हमारे पास 800 रुपीज की सेम मशीन पे कॉस्ट आती है, और ये हम फ्री ऑफ कॉस्ट पूरे पाकिस्तान में प्रोवाइड कर रहे हैं। कोई भी हमारे पास चलकर आए या हम कहीं जा रहे हैं तो हम ये टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करते हैं। ये हमारा अल्ट्रासाउंड इको का यूनिट है जो कि रिसेंटली हमें अभी यहाँ UK से डॉक्टर शहनाज, ये रेहाना आंटी की टीम से हैं, उन्होंने हमें डोनेट किया है, कॉस्ट अराउंड 2.5 मिलियन रुपीज़। तो ये अभी जापान से आया है सिस्टम, और इससे हमारे बच्चों का इको भी होता है, अल्ट्रासाउंड भी होता है। बेसिकली हमें ये चेक करना होता है कि जो थैलेसीमिया पेशेंट्स हैं, ब्लड लगने के साथ इनके अंदर बहुत सारी खराबियाँ पैदा हो जाती हैं, इनका जिगर, इनका जितनी भी चीज़ें हैं, इनका हार्ट है, इनका लिवर है, सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम करता है, इनकी स्पीन बढ़ जाती है, तो हमें इनका ईयरली चेकअप करना होता है कि इनकी हर चीज़ प्रॉपरली काम करें, इनका जिगर भी अच्छा काम करें, इनका दिल भी अच्छा काम करें,
तो अगर हम इन सब चीज़ों पर फैसिलिटेशन हमारे पास नहीं होगी, सिर्फ ब्लड देने से काम नहीं चलेगा, ये सब चीज़ें हमें ज़रूरी हैं। ये हमारा एक्सरे का यूनिट है, डॉक्टर आसमा हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने इन्होंने हमें लास्ट ईयर डोनेट किया था। अराउंड 1.8 मिलियन रुपीज़ का हमारा ये प्रोजेक्ट था, जो कि अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 1.5 साल से हमारे पास रनिंग में है। ना कि सिर्फ थैलेसीमिया मेजर के पेशेंट्स, हमारे इदारा जिस एरिया में है वो भी पुअर पेशेंट्स वहाँ पर बहुत ज़्यादा होते हैं, आबादी पीछे पूरी गरीब आबादी है, तो उसको भी हम फैसिलिटेट करते हैं इस मशीन के जरिए। हमारे पास सब T2 स्टार MRI एक टेस्ट होता है पाकिस्तान में, जैसे कि बताया कि काशिफ का आयरन बहुत बढ़ गया था जिसकी वजह से उसकी डेथ हुई, आयरन ओवरलोड होने की वजह से। तो ये ऐसा टेस्ट है जो सब पूरे पाकिस्तान में सिर्फ एक हॉस्पिटल में होता है, और वो हमसे चार्ज करता है 10,500 रुपये। तो वो अभी तक किसी हॉस्पिटल में किसी थैलेसीमिया मेजर पेशेंट्स का स्टार्ट नहीं हुआ, लेकिन हमने अपने थैलेसीमिया मेजर पेशेंट्स को आगा खान रेफर करते हैं, उनको पेमेंट करते हैं हम ईयरली हर पेशेंट की, और इनके लिए टेस्ट शुरू करवाया है ताकि हमें एक्चुअल में पता चले कि इन बच्चों का कार्डियक आयरन कितना है, इनको जिंदा रखने के लिए इनका आयरन कम रखना जरूरी है। तो ये इतना महंगा टेस्ट है, लेकिन हम अपने बच्चों पे ये खर्चा कर रहे हैं ताकि इनकी ज़िंदगी बेहतर हो सके। काशिफ अगर 16 साल में इंतकाल कर गया तो ये बच्चे मेरी जैसी आपकी जैसी ज़िंदगी गुजारें, जैसे UK में या किसी और अच्छी मुल्क में गुजारते हैं। हमारे पास एक्सपर्ट्स डॉक्टर्स की टीम है जो बच्चों के लिए काम कर रही है कि यार इन बच्चों का जो कद है वो भी बढ़े, तो ये बच्चे इनका कद छोटा रह जाता है, इनके हार्मोन्स प्रॉब्लम हो जाते हैं, ये लड़के लड़कियों की जितनी भी सारी प्रॉब्लम्स होती हैं वो भी इनके बहुत ज़्यादा डेवलप हो जाती हैं। तो हम मेक श्योर कर रहे हैं कि इनके जो हार्मोन्स हैं वो सही रहे, जो 8-9 साल का बच्चा है बच्ची है उसको उसी तरह ग्रो करना चाहिए। तो ये इतना ईजी नहीं है, तो उसके लिए हमें एक्सपर्ट्स की ज़रूरत होती है। तो हमारे पास बहुत सारे वॉलंटियर्स डॉक्टर्स हैं पाकिस्तान में जो हमारे हॉस्पिटल को असिस्ट करते हैं इस लिहाज से कि इन बच्चों की हर चीज़ के बोन्स भी हों, उनकी प्यूबर्टी हो, उनकी ग्रोथ अच्छी हो। ये हमारा ट्रांसफ्यूजन हॉल है, एक हॉल है, इसके जैसा एक और भी हॉल है हमारा, जहाँ पर हम एट अ टाइम 50 बेड्स हैं, हम 50 बच्चों को एवरी डे ट्रांसफ्यूजन देते हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूजन। ये हमारे बच्चे हैं जो आते हैं डेली हमारे पास, छोटे बच्चा भी है, 6 महीने का बच्चा हमारे पास है, इस तक हमारे पास 32 साल का बच्चा भी है, पेशेंट भी हमारे पास। तो अल्लाह का शुक्र है बच्चों की लाइफ अच्छी हो रही है, 32 ईयर्स एक अच्छी एज है, अदरवाइज पाकिस्तान में 16-17 साल में बच्चे डेथ हो जाते हैं। इसके अलावा हम पेशेंट पेरेंट्स काउंसलिंग पर काम कर रहे हैं। हमने सख्ती की है कि भाई अगर एक घर से एक थैलेसीमिया मेजर पेशेंट का बच्चा आ रहा है, दूसरा नहीं आना चाहिए, एक इदारे में लोड होगा और फिर वो फैमिली भी सफ़र करेगी। तो उनको हम बैठ के पढ़ाते हैं कि थैलेसीमिया, इकबाल साहब को नहीं पता था तो उनका बच्चा ऐसा पैदा हुआ, ठीक है एक बच्चा इस फैमिली का आ गया, हम उन्हें हर दफ़ा में पढ़ाते हैं कि थैलेसीमिया ये है, आपको दूसरा बच्चा नहीं आना चाहिए, अगर आपको प्रेगनेंसी हो तो आप हमें इन्फॉर्म करें, हम आपका सीरियस टेस्ट प्रीनेटल टेस्टिंग करवाएंगे। अब प्रेगनेंसी में भी टेस्टिंग हो जाती है जिसकी में पता चलता है कि बच्चा अगर मेजर का है तो अबॉर्शन करा सकते हैं। तो हम डेली हर विजिट पर उनकी काउंसलिंग करते हैं पेरेंट्स की, फिर उनके बहुत मॉरल डिफरेंट इश्यूज होते हैं वो डिस्कस करते हैं, उनको सपोर्ट करते हैं। ये हमारे बच्चों का प्ले एरिया है, एजुकेशनल रूम है, बच्चे जब सुबह 9 बजे आते हैं ट्रांसफ्यूजन के लिए तो वो अपना सैंपल वगैरह दे के, और जब तक उनका ब्लड अरेंज होता है तो वो यहाँ एजुकेशनल रूम में आ जाते हैं और अपना बहुत अच्छा टाइम स्पेंड करते हैं 3 घंटे। तो ब्लड लगने से पहले उनकी एक्टिविटीज़ होती हैं, उनके बाद उनके कंप्यूटर्स हैं, उनकी पेंटिंग्स है, कुछ पेंटिंग्स यहाँ पीछे लगी हुई भी हैं जो बच्चों ने आप लोग के गिफ्ट्स के लिए यहाँ भेजी हैं हमारे साथ। तो ये बच्चे डिफरेंट एक्टिविटीज़ करते हैं, उनके डॉक्टर्स आती हैं जो इनकी मेंटल रिलैक्सेशन पर काम कर रही हैं, इन बच्चों का स्ट्रेस ना हो किसी किस्म का, तो उसके लिए वो डिफरेंट एक्टिविटीज़ करते हैं, मट्टी से खेलते हैं, पेंटिंग्स करते हैं, और जो उनके मेंटल हेल्थ के लिए अच्छा है हम कर रहे हैं। इसके अलावा हमारे पास हम अवेयरनेस पे काम कर रहे हैं। ये जो ट्रीटमेंट था जो हम इंडोर फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, हम थैलेसीमिया अवेयरनेस से पूरे पाकिस्तान में काम कर रहे हैं। हमारी टीम्स हैं कराची में और पंजाब में। कराची वाली जो टीम है वो सिंध को और बलूचिस्तान को, इस एरिए को कवर करती है, जो पंजाब की टीम है ये KP के और पंजाब के एरिए को देखती है हमारे। हमने ये तमाम डेटा है कि हमने कितने फ्री थैलेसीमिया टेस्टिंग अभी तक प्रोवाइड की है, ग्रेजुअली हम हर साल ज़्यादा टेस्टिंग्स कर रहे हैं पहले से ज़्यादा, और इस टेस्टिंग्स करने को हम यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस, फैक्ट्रीज जहाँ पे हमें मेजॉरिटी मिले हम जाते हैं और फ्री ऑफ कॉस्ट टेस्ट प्रोवाइड करते हैं।
हमारा ये सारा डेटा है कि हम 2010 से और 2016 तक हमने ग्रेजुअली हमारी हर चीज़ इम्प्रूव हुई है कि इस वक्त हमने लास्ट जो अभी किए 2016 में 99 कैंप्स किए कैंप्स हमारी टीम जाती है खुद ये हमारे पंजाब का डेटा है कि ये हमारा पूरा पाकिस्तान का डेटा है कि जैसे हम 2010 में हमने 35,000 लोगों को अवेयरनेस दी इस तरह हमारा डेटा ग्रेजुअली बढ़ा इस साल हमने 2016 में 79,510 लोगों को अवेयरनेस दिए जाते हैं ये कुछ यूनिवर्सिटी से कुछ फोटोग्राफ्स हैं जो मैं आपको दिखा रही हूँ कि हम जाते हैं और इतना इतना क्राउड हमारे पास होता है सुनते हैं बच्चे बाद लिटरली क्योंकि ये वो बच्चे हैं यूनिवर्सिटी के बाद नेक्स्ट स्टेज ये होता है कि अब शादी करनी है या जॉब्स करनी है तो इनको हमें अवेयर करना बहुत ज़रूरी है गाँव गोटों में तो हम जा रहे हैं लेकिन इनको अवेयर करना भी बहुत ज़रूरी है तो ये स्कूल्स में भी जाते हैं जहाँ हमें मौका मिलता है हम जाते हैं और कैंप्स करते हैं ये हमारी पंजाब की टीम्स हैं पंजाब में हमने स्कूल कॉलेजेस को बहुत ज़्यादा फोकस किया हुआ है इतनी मेजॉरिटी होती है जो हमारी बात सुनती भी है और बच्चे बहुत अच्छा रिएक्ट करते हैं और समझते ज़्यादा अच्छा समझते हैं बड़े नहीं समझते जितना अच्छा बच्चा समझते हैं हमारी बात सब लाहौर के कॉलेजेस हैं यूनिवर्सिटी ऑफ एजुकेशन बैंक रोड लाहौर सर जब कोई बहुत अच्छा बड़ा कैंप होता है फिर सर को हम कराची से भेजते हैं अब आप जाएँ उस कैंप को करें ये सारे हमारे लाहौर के कैंप्स हैं सर को आज से 2 साल पहले सिद्धार्थी अवार्ड भी मिल चुका है कि भी थैलेसीमिया अवेयरनेस पर अभी तक इतना एक बाल साहब काम कर चुके हैं पूरे पाकिस्तान में इतना काम अभी तक किसी ने नहीं किया अवेयरनेस पर ये हमारे बोर्ड ऑफ ट्रस्टीज की टीम है जो हमें सपोर्ट करती है और 21 ट्रस्टीज हैं हमारे पास जिसमें पाकिस्तान के बड़े बड़े नाम भी हैं और हमें सपोर्ट करते हैं और हम हमें मशवरा देते हैं कि हमें मजीद अपने काम को कैसे बेहतर करना चाहिए तो हमें इनकी बहुत बड़ी सपोर्ट है हमारे फ्यूचर के जो गोल हैं वो ये हैं कि हमें अपनी ट्रीटमेंट की क्वालिटी को इससे भी बेहतर करना है ये तो हम बहुत कर रहे हैं इससे मजीद हमें बेहतर करना है इंशाल्लाह और अपने पेशेंट्स को बहुत सारी फैसिलिटीज़ देनी है जो अच्छी किसी मुल्क में पेशेंट्स को मिलती हैं इंग्लैंड में या कहीं और अल्हम्दुलिल्लाह हम काफ़ी हद तक इसमें कामयाब भी हुए हैं अपने पेशेंट्स को फैसिलिटीज देने पर अदरवाइज़ पाकिस्तान में इसी तरह है अगर ब्लड भी देते हैं तो बहुत बड़ी बात है वहाँ पर खाली ब्लड देने का मकसद है कि हम बच्चे की ज़िंदगी से ना खेल रहे हैं उसको हम 15-16 साल में ना एक खौफनाक मौत मारेंगे क्योंकि उसके दिल में ब्लड जाता रहेगा और आयरन इतना बढ़ जाएगा कि वो बच्चा 15-16 साल में चला जाएगा तो आयरन की जो मेडिसिन है पाकिस्तान में सब बहुत महंगी है एक बच्चे को छोटे बच्चे की मेडिसिन शुरू होती है 3,000 रुपये से छोटे बच्चे की 2.5 साल के बच्चे की अगर बच्चा वो 6 साल का हो गया तो उसकी 6,000 रुपये की महाना मेडिसिन है अगर 18 साल का हो गया तो उसकी 18,000 रुपये की मेडिसिन डोज उसके हिसाब से कटता है लेकिन मेडिसिन तो हमें देनी है मेडिसिन देना पड़ता है ना आयरन को रोकना है ब्लड वक्त पे देना लेकिन आयरन को रोकना है तो आयरन को रोकने के लिए कि हम इनको मेडिसिन भी दे रहे हैं इदारे पर सब बहुत ज़्यादा लोड है ब्लड दे रहे हैं मेडिसिन दे रहे हैं अवेयरनेस पर काम कर रहे हैं तो हमारे पास उस वक्त इतने वसाइल नहीं है लेकिन हमारा जो गोल है वो बहुत ज़्यादा इकबाल साहब का और मेरा हमारी टीम का कि हमने हमारे ट्रस्टीज़ का कि हमने बहुत आगे लेके जा रहे हैं इदारे को इन बच्चों को वो सहूलियात देनी है जो अभी तक पाकिस्तान में आप कभी आए तो देखें कि एक मॉडल थैलेसीमिया सेंटर है आपको लगेगा नहीं कि कोई ऐसे छोटा सा कोई इदारा इतनी सारी सहूलियत एक इस बिल्डिंग में इसके अंदर है ऐसी लेबॉरट्री और ब्लड बैंक्स हैं जो यहाँ पे आप देखते हैं और हर चीज़ मेंटेनेंस हमारी टीम इतनी अच्छी है और सफाई सुथराई हर चीज़ का हम लोग मुजफ्फर अंकल आए हैं सबसे मिले हैं देखा है पूरी टीम से तो क्वालिटी पे कोई कंप्रोमाइज नहीं है ये जो ब्लड हम लेते हैं जैसे अगर आपने मुझे ब्लड डोनेट किया तो मैं अगर चाहूँ तो पेशेंट को बगैर स्क्रीनिंग किए दे दूँ ऐसे ही दे दूँ अब क्या पता हो सकता है आपको हेपेटाइटिस सी हो सकता है आपको HIV भी हो कोई भी बीमारी हो सकती है तो उस ब्लड को टेस्ट करने के लिए बहुत खर्चा आता है वो खर्चा आप 20 रुपये में भी कर सकते हैं बहुत 400-500 रुपये में भी कर सकते हैं डिपेंड करता है आप किस क्वालिटी की किट यूज़ कर रहे हैं तो हम 20 रुपये पे कंप्रोमाइज़ नहीं करते हमने 400-500-600 रुपये की जो किट है उसको यूज़ करके हम बच्चों को ब्लड की टेस्टिंग करते हैं वो ब्लड फिर बच्चों तक पहुँचता है उस एक ब्लड बैग पर हमारा खर्चा कम अज़ कम जो है ना वो 1500 रुपये आता है अब पाकिस्तान में खाली ब्लड बैग की कीमत ही सिर्फ 450 रुपये जिस पर हमने ब्लड लेना है खाली बैग फिर उसकी हम स्क्रीनिंग करते हैं बहुत सारे प्रोसीजर्स हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हम पाकिस्तान में बच्चों को सेफ ब्लड दे रहे हैं
पहले से थैलेसीमिया, फिर हम उनको HIV भी दे दें, फिर उनको हम हेपेटाइटिस सी भी दे दें, तो हम तो जुर्म कर रहे हैं बच्चों के साथ। वो अल्लाह का शुक्र है कि हमारा हॉस्पिटल किसी क्वालिटी पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है किसी किस्म का। हमने अपनी अवेयरनेस नंबर ये है कि सेकेंड के इंक्रीज करना है, अवेयरनेस को, प्रिवेंशन को रोकना है, और पूरे पाकिस्तान से, बलोचिस्तान हर जगह से। और हमने थैलेसीमिया का बिल बनाया था पाकिस्तान में कि शादी से पहले इसको लाजमी करार दिया जाए टेस्ट को। बिल तो वो बन गया, पास भी हो गया, लेकिन इम्प्लीमेंट अभी तक कोई नहीं है। 2012 में बिल बना था, आज 2017 है, तो कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं है। तो बस लेकिन हम लगे रहेंगे हुकूमत के पीछे कि भाई इसको लाजमी करो इंशाल्लाह। थैंक यू वेरी मच। So much, Maryam. मैं अकेला ही चला था जानबे मंजिल, मगर लोग मिलते ही रहे, कारवां बनता रहा। अब मैं, क्योंकि हमारे पास वक्त की शदीद किल्लत है, उसके बाद खाने का भी बंदोबस्त है, फिर नमाज मगरब का भी। His Excellency जनाब चौधरी साहब ने भी अपना इख्तिताम खिताब करना है, तो मैं इंतहाई मुख्तसर वक्त के लिए गुजारिश करूंगा जनाब इकबाल साहब से वो तशरीफ लाएं और अपनी गुजारिशात से हमें नवाजें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तमाम दोस्तों का, अपनी बहनों का, और जब मेरे मुझे सपोर्ट करते सबका शुक्रिया अदा करता हूँ कि मेरी बातें तो अक्सर होती रहती हैं। मेरे बहुत सारे लोग मेरे कुछ भी प्रोग्राम भी देख लेते हैं, कुछ वो भी आता रहता है, मगर शायद मैं एक बात कहता हूँ कि अल्लाह पाक अरबों लोगों में से किसी को चुनता है काम के लिए। ना तो मैं कोई अमीर आदमी हूँ, ना बस अल्लाह ने मुझे चुन लिया काशिफ के ज़रिए, शायद अल्लाह ने वसीला बनाया। एक अखबार ने एक तस्वीर लगाई थी काशिफ की, ये काशिफ था इस पे लिखा था कि काशिफ बेटे का गम भुलाया तो नहीं, छुपा जरूर लिया, मगर अपना चिराग बुझने के बाद दूसरों के लिए चिराग जला दिया। काशिफ 1980 में पैदा हुआ था, जब मैं 22 साल का था। 22 साल का मतलब तो दाढ़ी मूछें आई आई थी, शादी हो गई कम उम्री में। काशिफ के 2-3 महीने बाद उसके जिस्म से खून खत्म होना शुरू हो गया, पीला पड़ने लग गया। डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने कहा इसका हीमोग्लोबिन तो है ही बॉडी में खत्म हो गया, 12-13 होना चाहिए, इसका तो 3-4 है, ब्लड लगा लो। ये पहला ब्लड 1980 में उस काशिफ को लगा। 1.5 महीना गुजरा, फिर जिस्म से खून खत्म हो गया, फिर डॉक्टर को दिखाया, डॉक्टर ने कहा इसको फिर ब्लड लगा लो। 5-6 मरतबा हर महीने 1.5 महीने में जब उसको ब्लड लगा, तो एक बड़े डॉक्टर साहब को दिखाया, वो कहने लगे मुझे कुछ शक है, आप दोनों मियाँ बीवी टेस्ट कराओ। मेरा मेरी वाइफ का टेस्ट हुआ तो रिपोर्ट आई, हमें बिठा के कहने साहब अब दोनों मियाँ बीवी थैलेसीमिया माइनर है, मैं थैलेसीमिया माइनर हूँ, मगर आप देखें मैं बीमार नहीं हूँ, आपके सामने खड़ा हूँ, और मैंने 38 बोतल ब्लड दे चुका हूँ अब तक, 38 बोतल मैं मेडिसिन नहीं लेता हूँ, और ज़िंदगी मेरी रही तो मैं 11 सितंबर को 60 साल का हो जाऊँगा, इसका मतलब मैं सेहतमंद हूँ, और हूँ थैलेसीमिया माइनर। ये जीन है, जरासीम नहीं अम्मा से मिले या अब्बा से मिले, वाइफ मेरी कज़न है, यही जीन मेरी वाइफ तक भी गए, दादे परदादे तो एक ही थे ना, मेरी वाइफ माइनर, मैं माइनर, 2 माइनर की शादी होगी, तो बेटा मेरा हुआ। डॉक्टर साहब वो मुझे कह रहे हैं आपका बेटा हुआ थैलेसीमिया मेजर का, इसके जिस्म में खून बनाने की मशीन नहीं है, खून खाने वाली मशीन लग गई है, और जब तक ये बच्चा जिंदा है इसको खून चढ़ता रहेगा, और जब तक आप लोग जिंदा इसको खून चढ़ाते रहोगे इसका पूरी दुनिया में कोई इलाज नहीं है, चाहे अमेरिका जाओ, लंदन जाओ, मुल्ला मौलवी के पास जाओ, होम्योपैथी के पास जाओ, कुछ भी नहीं, और हकीकत भी यही है। वक्त गुजरता गया, ये बच्चा बड़ा होता रहा, अब काशिफ स्कूल भी जाने लगा, बताएं कि ठीक होते सेहतमंद होते ये बच्चे, देखने को ब्लड लगाना किसी को नहीं पता इसके साथ क्या मतलब है, हर अभी स्कूल जा रहा है 5वीं में 6वीं में 7वीं में, अब महीने में इसको 2-2 बोतल ब्लड लग रहा है, 3-3 बोतल ब्लड लग रहा है। कहाँ नहीं गए होंगे हम माँ बाप, थे ना, किस मौलवी के पास नहीं गए होंगे, किस मजार पे नहीं गए होंगे, किस बेटे की जान बचाई जाए अपने बच्चे की, चलता रहा सिलसिला। मैं पाकिस्तान स्टील मिल में काम करता था, उसमें छोटा सा ऑफिसर था मैं। काशिफ 9th क्लास में पहुंच गया, 9th क्लास में पहुंच गया, काशिफ के बोर्ड के पेपर चल रहे थे ना 9th के, पेपर के दौरान वो गिर गया जमीन पे, उसको उठाया अस्पताल पहुँचाया, हम भी पहुँच गए, डॉक्टरों ने देखभाल में लगे,
एक दिन गुजर गया, दो दिन गुजर गया, ना उसकी मौत आती थी ना उसकी जिंदगी आती थी, लगता था अब मर जाएगा, बस अब मर जाएगा। 7-8 दिन इस हालत में गुजर गए तो अस्पताल के बाहर एक मस्जिद फुटपाथ पे बनी हुई थी, मैं नमाज पढ़ के अल्लाह से दुआ कर रहा था, शायद मैं रो रहा था, शायद मैं गड़गड़ा के दुआ कर रहा था। जब मैं दुआ ख़त्म करके अंदर आया, एक डॉक्टर बुशरा दरवाजे पे अस्पताल की खड़ी, कहने लगी इकबाल साहब आप इतने जोर जोर से रो रहे थे, चीख चीख के आपको होश ही नहीं था, वो जो फुटपाथ पे लोग चल रहे थे वो भी दुआ कर रहे थे या अल्लाह इसके बच्चे को ठीक कर दे या इसके लिए बेहतरी कर दे। तो फिर मैंने कहा डॉक्टर साहब कुरान तक में जिक्र है, हदीसों में भी है, हर बीमारी का इलाज है, इसका भी होगा तो सही ना। आज 14 साल का काशिफ हो गया, ब्लड लगते लगते 4-4 बोतल ब्लड, अब तो ब्लड तो छोड़े आप कहीं ना ये मर सक रहा ना जी सक रहा है, कहीं तो इलाज होगा। फिर डॉक्टर साहब कहने लगे हाँ देर हो गई है बहुत, देर से मतलब कि इलाज है, कहने लगे हाँ इलाज है मगर यहाँ नहीं है, इंग्लैंड में रॉयल फ्री हॉस्पिटल में उसमें स्टार्ट हुआ था बोन मैरो ट्रांसप्लांट, यहाँ इटली पिजारो में 2 जगह एक ट्रीटमेंट होता है बोन मैरो ट्रांसप्लांट। मैंने कहा मुझे किसी ने बताया नहीं, कहने लगे बताते कैसे, बहुत महंगा है आप थोड़ी करा सकते हो। खैर मैंने कहा अल्लाह इसको जिंदगी दे दे, तो कहने लगा कि अल्लाह से 40-50 लाख रुपये मांग लो, ये बात होती है 94 की, अल्लाह ने दुआ सुन ली, काशिफ ठीक हो गया, घर आ गया, अब स्कूल जा रहा है, ब्लड तो लग रहा है, अब मेरे जहन में ये चीज़ फीड हो गई है इसका इलाज होगा, यकीनन अल्लाह ने उसको नई जिंदगी दे दी है। तो मैंने इटली में यहाँ लंदन में पूछा रॉयल फ्री हॉस्पिटल में, और प्रोफेसर आपरान थे और एक इटली में, तो यहाँ पे 90 लाख रुपये का खर्चा था, 90 लाख भी कमाओ, 16 रुपये का डॉलर था, बड़ा कोशिश की 1.5 साल बहुत कोशिश की, मोइन अख्तर इस दुनिया में नहीं, अल्लाह जन्नत नसीब करे, जुनेद जमशेद, बहुत सारे लोगों ने ताउन किया, काशिफ को भी इटली ले आया, उमरा किया, उमरा करके इटली लाया, 15-20 दिन टेस्ट के बाद डॉक्टर ने कहा ट्रांसप्लांट नहीं करेंगे, जाओ पाकिस्तान ले जाओ। मैंने कहा इतनी मुश्किल से तो मैं आया, पाकिस्तान कैसे ले जाऊँ। कहने लगे ट्रांसप्लांट ना करने की वजह सिर्फ ये है इसके बॉडी में आयरन बढ़ गया है। अब काशिफ 16 साल का हो रहा है ना, 1.5 साल तो कोशिश लगी यहाँ आने के लिए, पता चला एक नॉर्मल इंसान के जिस्म में आयरन 40 से 160 नैनोग्राम एक लिमिट है, 40 to 160 नैनोग्राम, तो काशिफ के जिस्म में 7,700 आयरन, यानी उसके नाखून ख़त्म हो रहे थे, दांत भुरभुरे हो गए, हड्डी बढ़ गई, स्प्लीन किल्ली जो एक पाव की जगह 8-10 किलो की उसके पेट में थी, तो ट्रांसप्लांट करेंगे मर जाएगा, जाओ पाकिस्तान ले जाओ आयरन निकालो। अब फर्स्ट टाइम मैं आयरन निकालने का इंजेक्शन और पंप इटली में देख रहा था उसको 95 में, उन्होंने मुझे कहा कि आयरन निकालें, आयरन का जो इंजेक्शन था 5 cc इंजेक्शन को 5 घंटे में ख़त्म करना है, या 3 इंजेक्शन रोज देंगे 15 घंटे रोज सुई लगी रहेगी बगैर, अब ये नया इम्तिहान हमारा शुरू हो गया, बगैर इतवार की छुट्टी किए 4-5 साल तक लगना था तब आयरन जाके सोचेंगे, अब वो 16 साल का हो गया नई जिंदगी मिली। खैर उन्होंने मुझे फारिग कर दिया इटली से, फिर मैंने सोचा ये अल्लाह पाकिस्तान कैसे जाऊँ, मैं तो इलाज के लिए निकला, इतनी बड़ी मुहिम, उससे मीडिया वगैरह तो था ही नहीं, खाली एक पीटी भी था खाली, ये अखबार डान जंग वगैरह ये न्यूज़ देते थे। मैं लंदन आ गया, अच्छा मुझे पूरी दुनिया में ले जाने की इजाज़त है, ये किताब जो मैंने एक लिखी है मुझे ज़िंदगी चाहिए, पढ़िएगा आप लोग, एक मैंने इस पर लिखा दिल के मरीज ना पढ़े, बड़ी तकलीफ से गुजरा था मैं, तो मैं लंदन आया तो यहाँ एक मुझे भाई थे, उन्होंने मेरे साथ बड़ा ताउन किया, मुझे नहीं जानते थे, बंगाली थे, उनके भाई मक्के में मिले थे, उन्होंने कह देश दे दिया शायद आपकी कोई लंदन में मदद कर दें, वो बेचारे मुझे एयरपोर्ट से घर लाए, मेरे पास तो कुछ नहीं, मेरी बीवी 3 बच्चे 2 बेटियाँ एक बेटा काशिफ अपने घर में ला के रख दिया, फिर एक खातून यासमी न्याजी थी, उन्होंने मुझे बड़ा ध्यान दे दिया रहने के लिए कि जब तक इसका इलाज नहीं होता 7 या 6 महीने कुछ भी, देखा अल्लाह की मदद कैसे मेरी कर रहा पर भी था, उन्होंने आपस काशी पर ख्याल करें, वक्त गुजरता रहा, यहाँ डॉक्टरों को दिखाया, उन्होंने कहा कुछ भी नहीं होगा, आयरन निकाले था, मैंने कहा मैं भी पाकिस्तान नहीं जाऊँगा तब तक आयरन नहीं निकलेगा, उस टाइम सख्ती नहीं होती थी 95 में, तो उन्होंने कहा अच्छा ठीक है, अब आयरन निकालने के इंजेक्शन ना मिले यहाँ पर। एक महापारा एक बात मेरी बड़ी मदद करती थी, उन्होंने जफर भाई का एड्रेस दिया, इनसे मिलवाए कि वहाँ जाएँ वो आपकी मदद करेंगे, इन लोग के बड़े मेरे पे एहसान है बहुत ज़्यादा, 73 पाउंड के पर वीक इंजेक्शन आते थे, ये बंदा मुझे देता था, मुझे नहीं जानते थे ना, मैं नहीं जानता था, एक थैला मेरे कंधे पे लटका होता था, काशी मेरे साथ होता, उसकी जान बचानी है, वक्त गुजर गया, काशी पढ़ता भी था, सब कुछ करता था, भागता तोड़ता भी था, 1 महीना 2 महीना 3 महीना, अब एक वक्त ऐसा आया उसको ब्लड जल्दी जल्दी लगने लगा, 6-6 बोतल 8-8 बोतल महीने में,
अब तस्वर करें कि जिस बच्चे को 8 बोतल महीने में लग रहा था, 3 महीने का था, 16 साल का हो गया। इन बच्चों की सारी जिंदगी तकलीफ में होती है, इनकी मौत बहुत तकलीफदार होती है, मैं शायद कब्र तक भी ना भूल पाऊं। काशिप का आयरन 7000 से भी क्रॉस करके, जो खून 8-8 बोतल खून लग रहा था, 11000 11000 आयरन चला गया, 160 और 11000। बच्चों की बड़ी, मैंने काशिप की एक कदीम से मौत देखी है जिसको शायद मैं कब्र तक ना भूल पाऊं। 11000 आयरन पर मैंने उसके हार्ट डैमेज होते देखा, या मैंने उसका दिल फटते देखा, या उसकी मैंने आग नाक से कान, मैंने उसकी खून की धार निकलते देखी। काशी जैसी मौत क्यों मर गया? काश कोई हमें बता देता कि आप दो माइनर शादी करें ना करें, हमारी जिंदगी इतना कुछ करने के बाद, वो पैदा हुआ मैं 22 साल का था, जब उसके इंतकाल हुआ मैं 38 साल का था। क्यों किसी ने हमें नहीं बताया कि आप माइनर माइनर जाति कर रहे हैं? कितने लोगों को, लाशनारी साहब को तो पता है कि ये माइनर है, कितने लोगों को पता है ये माइनर है या नॉर्मल है? या उसे तो सारे माइनर हो सकते थे। हमने यही काशिप को दफनाया, उसके जनाजे पे कैद किया, अल्लाह मुझे इतनी जिंदगी दे, मैं पाकिस्तान जाकर कुछ करूं। 15 मार्च 96 में उसका इंतकाल हुआ, मैं एक हफ्ता नहीं रुका यहाँ, तो लोग आने के बाद कौन जाता पाकिस्तान वापस, मेरी तो पूरी फैमिली यहाँ मौजूद थी। मैंने, मुझे सुकून ही दिया, नहीं मैं करूंगा क्या यहाँ रुक कर, पैसे कमाने होंगे, नौकरी करनी होगी, नेशनलिटी ले लूंगा। मैं नहीं, मेरे जहन में था काशिप क्यों मर गया ऐसी। एक हफ्ते बाद मैं पाकिस्तान चला गया, 15 को 23 को पाकिस्तान, वहां तो अच्छा काम करना बहुत मुश्किल काम है हमारे लिए। फिर कहां से शुरू करें, कौन लोग माइनर हैं? फिर मैंने एक सर्वे किया, 2 cc ब्लड कोई नहीं देता था, जैसे मरीज ने बताया हम टेस्ट करते, और अभी भी हम ही करते हैं पाकिस्तान, कोई नहीं कर रहा इसको टेस्ट को। 1.5 साल में जो रिजल्ट आया, सबसे ज्यादा ये केसेस माइनर के लोग बलोचों में थे, क्योंकि बलोच आपस में शादियां करते, 17-18% तो नमाय फिक्रिया हमारे लिए। फिर पठानों में दूसरे नंबर पे थे, क्योंकि पठान भी अपने कबीलों में शादियां, पूरी बात नहीं है, तो अपने कबीलों में शादियां करते हैं माइनर माइनर, जैसे मेरी वाइफ मेरी कर रहे। फिर ये तीसरे नंबर पे मेहमान कच्छी गुजराती आते हैं, क्योंकि मेहमान मेहमानों में शादी करेगा, बाहर नहीं करता। 10-12% यार कि हम किस कंट्री में रह रहे हैं, चले सबको छोड़ दें, 8% लगा लें। 8% का मतलब आप हम कहते हैं 20 करोड़ की 22 करोड़ की आबादी है, तो 1.5 से 2 करोड़ लोग माइनर है पाकिस्तान में। यार ये शादियां करेंगे, कर चुके हैं, तो ये लंबाई फिक्र है हमारे लिए। हम कहते थे साहब इंग्लैंड में 360 बच्चों को ब्लड लगता है, एशियन 80% है, पाकिस्तान में 1 लाख से ज्यादा बच्चों को ब्लड लगता है, ये हकीकत है, 1 लाख से ज्यादा। मैंने इंडिया में सर्वे किया था, मैं वहां हैरान हो गया था, वहां तो 4-5 लाख बच्चों को ब्लड लगता है, मैं वहां बुलाया था मुझे। तो 1 लाख बच्चों का मतलब यह है, एक बच्चे को 2 बोतल लगा लिया ब्लड, तो आपको 25-30 लाख बोतलें इन बच्चों के लिए ब्लड चाहिए यार, पानी थोड़ी चाहिए। पानी का टैंकर कितना, 10,000 लीटर का टैंकर होता है पानी का, ये 10 लाख लीटर से ज्यादा, नलके खोल दो 10 लाख सैलाब आ जाएगा खून का, इन बच्चों को हर साल चाहिए। इस कंट्री में कमलदीप सिंह यहाँ बैठे हुए हमारे, ये बड़े इस पे वर्क किया है इन्होंने, पूरे यूरोप की बात कर रहा हूँ, यहाँ की बात कर रहा हूँ, 16-17 साल हो गए थैलेसीमिया मेजर का बच्चा पैदा नहीं हुआ, जो हुआ भी तो कोई पाकिस्तानी होगा या इंडियन होगा उसके यहाँ होगा, बाकी गोरों में नहीं हुआ। 15-16 साल यहाँ 6-7 हजार बच्चे हर साल पैदा हो रहे हैं यार, हम कैसे ट्रीटमेंट देंगे उनको, ब्लड कहाँ से लाएंगे? अभी पीछे में सोशल मीडिया पर बहुत बड़ा प्रोग्राम चला, मैं रो पड़ा था, ईद के बाद ब्लड ही नहीं था, बच्चे मेरे मरने पे तो 4 HP आ गया, 3 HP आ गया, अल्लाह ये क्या हो गया? आज काशिप जिंदा नहीं, आज 7 बड़े वो सेंटर हैं जहाँ ब्लड ट्रांसफ्यूजन होता है, 3,500 बच्चों को अब ब्लड आप फ्री में लगा रहे। एक मुश्किल सा काम है। एक छोटी सी, एक सर मुझे इजाजत होती है, एक डॉक्यूमेंट्री तो थी मैंने एक सर, उस
इसको आप वो मतलब मैं इसलिए कह रहा हूँ आज हम सब यहाँ मौजूद हैं कि हमारा पैगाम आगे जाए ताकि एक आदमी 10 आदमियों को भी बताएगा तो हमें इस मर्ज को रोकना है सर। एक बच्चे का ट्रीटमेंट 5,000 से स्टार्ट होता है 30,000-40,000 तक जाता है, कहाँ से लाएंगे हम? जाने के बाद ऐसी वो आ गई बहन हमारी बदर मुनीर साहब आ गई, डॉक्टर आत्मा आ गई, नसीब बाजवा बेटी भी हैं, बानू बाजी भी हमारी कुछ मदद कर दी। ये एक छोटा सा मेरा ये प्रोग्राम है, ये टीवी का प्रोग्राम था, इसमें हमें शॉर्ट निकाल रहा था थोड़ा सा, वैसे पूरी दुनिया में इसने हिला दिया था इस प्रोग्राम का मुकम्मल इलाज अभी तक दरियाफ्त नहीं हुआ है। मेडिकल साइंस सिर्फ और सिर्फ इस मर्द के शिकार को जिंदा रखने की कोशिश, दोनों बहन भाई हैं। ये एक ऐसी बीमारी है जो कि बच्चों के खून में उसके वालदैन के जरिए पैदाइशी तौर पर मुंतकिल होती है। इस मोहित बीमारी को थैलेसीमिया मेजर भी कहते हैं, जो कि माँ और बाप के थैलेसीमिया माइनर होने की वजह से होती है। याद रखें कि थैलेसीमिया माइनर खुद एक बीमारी नहीं है, लेकिन अगर थैलेसीमिया माइनर के दो अफराद आपस में शादी करते हैं तो पैदा होने वाले बच्चे को थैलेसीमिया मेजर होता है, जो कि एक लाइलाज मर्द है, या फिर जिसका वाहिद इलाज बच्चे को जिंदा रखने के लिए हर महीने खून की बोतल चलती है। महीने में 2 बोतल 3 बोतल लगने लगने का ट्रांसप्लांट है, जो कि एक महंगा तरीन इलाज है जो कि हर खानदान अफोर्ड नहीं कर सकता। और जरूरी नहीं है कि आपको खून भी वक्त मिल पाए। एक महदूद अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में 1,05,00,000 अफराद इससे भी ज़्यादा हैं, 2 करोड़ से भी ज़्यादा हैं। और अगर ये अफराद आपस में शादी कर लें तो थैलेसीमिया मेजर कितनी तेजी से फैलेगा, इस बात का अंदाजा आप खुद लगा सकते हैं। हर हफ्ते कैमरा पास होता है, हर हफ्ते सर से पांव से शायद हो आगा खान या उसको प्रोफेशनल उसको छोड़ दें आप,
ऐसी ऐसी मशीन है कि एक एक डेढ़ डेढ़ करोड़ रुपए की मशीनें लोगों ने डोनेट कर दी है। रियाना जब्बार बड़ी हिम्मत करके इन्होंने अपने साथियों को जमा करे, कुछ उसमें हिस्सा लिया। बदरबाजी भी बैठी है बिल्डिंग बनाने में, रियाना जब्बार ने इन्होंने एक भरपूर हिस्सा, मुझे पता ही नहीं चला कि कैसे कितना बड़ा मैं काम कर गया हूँ। मैं सोचता हूँ कि मैं एक मेरी इसमें मरीन दिखाई होगी या बिल्डिंग जो बनी हुई है, इसमें पाकिस्तान में ऐसा सेंटर कोई नहीं है। पर मेरी एक रिक्वेस्ट यही है कि मैं सबसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप एक बच्चा गोद ले लो। गोद लेने का क्या मतलब है? 6,000 का 7,000 का एक खर्चा है ना, वो जिनकी औलादे नहीं है यार, वो भी फायदा उठा लें इससे कि यार बच्चे चाहिए ना आपको। एक थैलेसीमिया का बच्चा समझो हमारा हो गया, हमारे अदारे पे तो लोड कम हो जाएगा ना। 3,500 बच्चों में से कराची वाले सेंटर में 700 बच्चे हैं, 10-11 करोड़ का बजट है, 3 करोड़ भी नहीं आया। 3 करोड़ उन्होंने दे दिया, जैसे रियाना बाजी ने का बड़े बड़े सनतकार राजी थे 3 करोड़ के बाद। अच्छा भाई इकबाल भाई, अब पूरा साल आप जाने, आपका काम जाने, ब्लड कहाँ से लाएंगे? डेली 200-300 बोतलें 7 सेंटर के लिए, तो हमारे लिए ये बड़ा मुश्किल है। हमारे बताओ बच्चे हमारे, ये हमने ये देख रहे हैं आप तस्वीर, ये वो बच्ची सोबिया, इसके दो बहन भाई थैलेसीमिया मेजर के मर गए। ये बच्ची 22 साल की है, ब्लड हमारे यहाँ लगता है। ये तीसरी बच्ची है जिसने ये पेंटिंग की है, और ये उंगलियों से उसने ब्रश इस्तेमाल नहीं किए, सारी पेंटिंग हमारे आज ले आया था। मैंने कहा यार कभी चलो इकबाल भाई दिखा दो दीजिए बच्चों की। इसका बाप एक्सीडेंट में ट्रेन के हादसे में बाप भी मर गया। चलो किस तकलीफ में थी, क्या थी, वो ये जानते हैं या अल्लाह जानता है। फिर कुछ लोगों ने मिलके बदरबाजी रिहान जब्बार इखलाक भाई दूसरे लोग थे, इन्होंने मिलके फिर हमने एक मकान खरीद के दे दिया। 3 फैमिली उस मकान में हमेशा के लिए ताया, इसको ब्रेड भी देता है। इसकी माँ को हमने कैंटीन में अपने वहीं पर जॉब दे दी, इसकी बहन थी उसको मैट्रिक करा के उसको भी वहीं जॉब। ये पेंटिंग्स में लाड़ में कह रहा, आप अपने घर में ना ये पेंटिंग रखें, आप इन बच्चों की पेंटिंग रखें आप, ताकि आपको ये याद आए कि यार ये वो बच्चे हैं जो रात दिन मौत जिंदगी से लड़ रहे हैं। इसको 4 बोतल लगती है, मैंने 4 बोतल इतना खुश रहते हैं। एक काम मैं सर लास्ट करूँगा, इन बच्चों की जिंदगी पंप के अंदर है जिससे इंजेक्शन लगता है 15 घंटे के लिए, 10 घंटे, 2 इंजेक्शन 10 घंटे के लिए, 1 इंजेक्शन 5 घंटे के लिए। तो पंप कहाँ से आए? यह लंदन में आया 97 में, काशिफ की बरसी थी। तो जफर भाई की मेहरबानी है, मेरे साथ आज भी हैं, बल्कि अब इखलाक भाई भी इसमें शामिल हो गए, बहुत सारे लोग शामिल हो गए। तो जावेद मियादाद से मेरी मुलाकात हुई, जावेद मियादाद कहने लगे मुझे एनजीओ से बड़ी चिड़ है सर, खाने पीने का चक्कर धंधा पाकिस्तान में छोड़। मैंने कहा अच्छा तुम मुझे, मैं तुमसे मेरी जिंदगी रही तो कभी पैसे नहीं मांगूंगा। ये हमने जफर भाई ने भी तय किया, पैसे नहीं मांगेंगे। कहने फिर मैं क्या करूँ? मैंने कहा यार मुझे पंप दिला दो जो इन बच्चों की जिंदगी है। 1 लाख बच्चे हैं पाकिस्तान में, 1 लाख पंप चाहिए, हर बच्चे को अपना एक पंप चाहिए 10 घंटे का। कहने लगे ठीक है मैं 300-400 पंप दिला दूंगा। जब मैं जाने लगा हफ्ते 10 दिन के बाद, उन्होंने 2 डब्बे मुझे पंप के दे दिए। मैंने कहा जावेद भाई 2 डब्बे दे रहे हो, मुझे तो 1 लाख की बात थी, 300-400 पंप का कहा था। कहने लगे यार मुझे ये थोड़ी पता है 913 पाउंड का एक पंप आ रहा है, VAT लग के तो ये ऊपर चल जाएगा भाई, 2 दे दूंगा हर साल भाई। 1 लाख पंप चाहिए किसी और से बंदोबस्त करो, 2-4 दे दिया करूँगा। फिर मैंने कहा वाकई मुझे भी पहले दफा वो पता चला। फिर मैं पाकिस्तान आया तो मैंने कहा अपना पंप बनाता हूँ, मैंने बड़ी कोशिश की। 99 में वहाँ रिसर्च पे हमें कहाँ सपोर्ट करता सर, हम फकीर आदमी है, ऐसे बेकार आदमी है। हमने कोशिश की, वाइफ के पास एक आध चोरी वोड़ी वो प्लांट बेच के हमने लगा दिया प्लांट, पंप बनाओ अपना सर। 99 में मैंने अपना पंप बनाया, और आप लोग हैरान हो जाएंगे कि यहाँ से शायद कहीं अच्छा पंप बनाया। आपको पता है कितने का बनाया सर? 6,000 रुपये के अंदर बनाया वो पंप मैंने। आज पाकिस्तान में 10 लोगों के पास पंप नहीं था, 10,000 से ज़्यादा बच्चों को हम ये पंप दे चुके हैं। तो है ना दुनिया का बहुत बड़ा कहना है। आज काशी को जिंदा रखा है इस तरह से, उसकी कीमत कहाँ आ गई है? 6,099 में डॉलर कहाँ चला गया, पाउंड कहाँ चला गया? 6,000 बना, आज उसको 5,000 रुपये ले आए। अरे भाई आप लोग पंप दिला दो बच्चों को, उनकी जान तो बचेगी इन बच्चों की। 10,000 हम तो इतने नहीं दे सकते ना, हम तो जुगाड़ पे अदारा चलाने हमारा मुश्किल है। आज मेरे बच्चे जो ये से मरियम ने कहा 10-12 साल में मर जाते हैं बच्चे, जिंदा नहीं रहते, इससे ज़्यादा बाकी नहीं रहते गाँव की हाथों की यही हालत है। आज मेरे बच्चे के पंप
मिलने के बाद आयरन निकालने, 300 रुपए का इंजेक्शन है, लंगर चलता मेरे खाने का होता है, जान बचाने का लंगर, अरबों रुपए के इंजेक्शन और पंप दे चुका हूँ मैं। आज मेरे बच्चे डॉक्टर बन गए, थैलेसीमिया मिले के बच्चे, गाँव मेडिकल से पढ़ के इंजीनियर है यूनिवर्सिटी से, एक लड़की जज है, हाफिज कुरान है, कई बारी तो बल्कि उनके लिए तोहफे भेजती रहती हैं। इतने सारे बच्चे जो मेरे पास, आप कभी आके देंगे ना जिंदगी सर, आपको पता चलेगा ये सारी जिंदगी तो चल रही है दुनिया की, ठीक है। मैं आता हूँ, मुझे 2-4 दिन या 10-15 दिन रहता हूँ, तो कहीं इखलाक भाई क्या, कहीं बिलाल भाई क्या, कहीं जफर भाई क्या, बस अटक जाता हूँ जी। पूरी की इसको सुबह अवेयरनेस के प्रोग्राम किए, एक मस्जिद में प्रोग्राम किया था, इखलाक भाई ने रखवा दिया, तो वो प्रोग्राम खत्म हो गया। उन्होंने कहा जी चंदा मैं नहीं मांगेंगे, अब बस अवेयरनेस की बात है। उनसे मैंने कहा 1% या माइनर कर लूँगा, इंग्लैंड में, अमेरिका में, माइनर भी नहीं हम लोग देते हैं, 99.1% हमारे पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश में लोग। आपके पास दुनिया का फोन आते हैं, हमारे बच्चों की शादी है, हमारा ये बीमार हो गया, ये पैसे भेज दो। अरे उनसे एक बात तो कहो, थैलेसीमिया टेस्ट तो करा लो, बेटियों की शादियाँ करो, बेटों की करो, टेस्ट करा लो ना, जिंदगी में एक दफ़ा टेस्ट होगा, बार बार तो नहीं होगा, वन टाइम ओनली। 2200 रुपये का टेस्ट है, 2200 रुपये का एच बी इलेक्ट्रोफोरेसिस टेस्ट, सर मेरे यहाँ टोटल फ्री होता पाकिस्तान में, कोई नहीं कर रहा, कोई भी नहीं कर रहा पाकिस्तान, आज भी हम कर रहे हैं। तो आज बस मेरी आपसे दरख्वास्त है, एक तो मेरी सेहत की दुआ किया करें, ताकि ये जो कुरैशी साहब भी बैठे हैं हमारे आए में, इनकी बच्ची को भी ब्लड लगता है, जैसे ये आपके आए के मिश में बच्चा काम करता, 3 बच्चों को ब्लड लगता है, आप तो सब्र करेंगे उसके, 3 बच्चों को ब्लड लगता है, वो मरा हुआ है, सिर्फ काम कर रहा है, जिंदा नहीं है वो, हर 15 दिन में 10 दिन में किस तरह से ब्लड लगाता होगा, इसकी ज़िंदगी इसी में पूरी होगी सर, और ऐसी पूरी हो जाएगी। जिसके यहाँ 6 बच्चों को ब्लड लगता सर, वो भी बड़ा मुश्किल काम है। तो मैंने एक इस तस्वीर को मैंने इसलिए फर्स्ट टाइम जफर भाई पहली दफ़ा ही यहाँ लेकर आया हूँ, तो इन बच्चों की बड़ी प्यारी प्यारी पेंटिंग्स हैं वहाँ भी रखी हुई है, अगर कोई चाहे एज ए हेल्प करना तो ये तस्वीर लेके, नहीं चाहे तो वैसे अपने घर में ले जाके लगा दे, कि इन बच्चों की जिंदगी बचेगी और ये इनके तो वैसे काम आ जाएंगे। थैंक यू वेरी मच भाई साहब, मैंने जो टाइम किया, मगर ये टाइम ऐसा था कि मैं बड़ा बेबस हो गया, काशी मेरे सामने मुझे कुछ नजर नहीं आया, ना मुझे अर्थों की परवाह, ना गर्वों की परवाह, फिर इतना बड़ा अदारा चल रहा है, तो मैं सोचता हूँ कि बस काशिफ जिंदा है। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया भाई, वेरी वेरी इंस्पायरिंग स्पीच बाय पाल साहब। अब मैं आप और जो हमारा डिनर है उसके दरमियान ज़्यादा हाई नहीं होना चाहता, लेकिन उससे कबल हमारे डिप्टी हाई कमिश्नर इज एक्सेलेंसी निगाह बुलंद सुखन दिल नवाज जान पुरसोज, यही है रख्त सफ़र वीर कारवां के लिए। अब मैं बला ताखीर मुल्तमिस हूँ जनाब जायद हफीज़ चौधरी साहब इज एक्सेलेंसी डिप्टी हाई कमिश्नर पाकिस्तान से गुजारिश करूँगा तशरीफ लाएँ और अपने मुफीद मफरूजात से हमें नवाजें। जनाब चौधरी साहब, पाल साहेब, जफर साहेब, मिसेज इकबाल, हरियाणा साहब, आई एम स्पीचलेस, आई एम एब्सोल्युटली स्पीचलेस। मेरे पास जवाब नहीं है। एक बात था आपका जो सवाल था कि इन्हें क्यों किसी ने नहीं बताया, एज अ नेशन ऑनेस्टली आई डोंट हैव एन आंसर। जब जफर साहब हमारे पास आए हाई कमीशन में, उन्होंने कहा कि जी हम ये इवेंट करना चाह रहे हैं, मैंने नहीं जानता था, इससे पहले मिला नहीं था इनसे, मैंने सिर्फ इनकी बात सुनी तो मुझे अंदाजा हुआ कि दिस इज समथिंग दैट वी मस्ट बिकम पार्ट ऑफ। और आज मुझे इतनी खुशी है इस बात की कि मैंने जब ये फैसला किया कि हमने इनके इस इवेंट में जितनी थोड़ी सी को कंट्रीब्यूशन हो सकती है करनी है, तो आज मुझे इतनी खुशी है आपने उस फैसले की,
कि मैंने बगैर सोचे हुए बगैर तखीर की ये फैसला किया कि हमें इनके साथ चलना है। ये तो इस बात का बहुत छोटा सफर था आज का इवेंट जो हमने आपके साथ किया, लेकिन जिंदगी में जब तक अल्लाह ताला ने जिंदगी दी आपके साथ लंबा सफर करेंगे हम इंशाल्लाह, आपके साथ हम इंशाल्लाह लंबा सफर करेंगे और आपकी इस पैगाम को अवेयरनेस को जिस हद तक भी यहाँ और भी कहीं रहे जिस हद तक आपके इस पैगाम को हम आगे लेके चल सके। फिर भी इन्होंने जब कहा कि जी जाहिद साहब खिताब करेंगे, मुझे लगा यार जाहिद साहब क्या खिताब करेंगे, जाहिद साहब बकवास करेंगे यार, आप लोग इतने बड़े लोग हो, आप लोग ये जो सारा काम कर रहे हैं, जो आप सब यहाँ पे बैठे हैं, आप तो बहुत बड़े लोग हो जो आप ये काम कर रहे हैं, मैं आपसे कोई बात करूँ तो मेरा दिल नहीं करता मैं आपसे कोई बात करूँ, मैं अपने आप को इस काबिल नहीं समझता कि इतने बड़े लोगों से मैं कोई बात करूँ, तो मैं आपका सिर्फ शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप सब लोग यहाँ पे आए, आपका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ आपने हमें अप्रोच किया, इकबाल साहब आपके लिए तो वर्ड्स ही नहीं है मेरे पास। फिर एक बात मैं जरूर कहूँगा कि दुनिया में जो भी आता है जाना है, हमने भी जाना है, बहुत कम लोग होंगे जो कि काशिफ की तरह इतना लास्टिंग इम्पैक्ट छोड़ सकेंगे, तो काशिफ के लिए तो आपको अफसुदा होना नहीं चाहिए, आपको इतना खुश होना चाहिए कि इतना लास्टिंग इम्पैक्ट काशिफ ने छोड़ा, तो वो काशिफ तो हम सब में, तो एक मेरी आपसे गुजारिश होगी कि एक काशिफ के लिए हम अगर फतेह खानी आज कर लें तो उसके बाद मैं आप सबको बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। बहुत اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وانسانا، اللهم من احييت منا فحي الاسلام ومن توفيت منا وتوفه الايمان، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، پروردگار عالم اسلام پاک اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرما، اس کا ثواب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے لے کر جتنے انبیاء ہیں ان کو پہنچا، تمام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار کو اس کا ثواب پہنچا، حاضری مجلس کے ہمارے جتنے دوست احباب پیر استاد عزیز رشتہ دار اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں اس کو اس کا ثواب پہنچا، بالخصوص اس کا ثواب کاشف اقبال کی روح کو ہماری طرف سے پہنچا، یا اللہ اس کی مغفرت فرما، یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، یا رب العالمین ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضیات کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، آمین یا رب العالمین، رحمت اللہ۔ میں کاشف کی اگر اما کو بول جائے تو اچھا نہیں لگے گا، ایک منٹ کے لیے مریم آؤ، یہ ہمارا ادارہ چل رہا ہے نا، ہم دونوں میاں بیوی میری بیٹی، ہم جب سینٹر آتے ہیں ہمیں ہوش نہیں ہوتا ہے، ہم دونوں نے مل کے جس طرح سے کاشف کو لے کے چلے ہوئے ہیں نا، اس کے پاؤں میں ورم آ جاتے ہیں جب تیسری چوتھی منزل بھی نیچے اوپر بھاگتی ہے، آپ کو شاید انگلینڈ کے ہاسپٹل سے بھی زیادہ اچھا ہاسپٹل ہمارا ملے گا جو رات دن جو محنت یہ کرتے ہیں، تو ہم دونوں نے مل کے ہمارے پاس کام کوئی بھی نہیں ہے، بس یہی ہے کہ آپ لوگ جس طرح سے بھی ہمارے ساتھ چل سکتے ہیں ہمارے ساتھ چلیں، اس کو بس خاتمہ کرو۔ آخر میں حصول برکت کے لیے میں درود شریف پڑھوں گا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد و آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید، و دانائے سبل ختم الرسل مولائے کل جس نے غبارِ راہ کو بخشا، فروغِ وادی سینہ نگاہِ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر
وہی قرآن، وہی فرقان، وہی یاسین، وہی طہٰ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دین حق کی شرط اول ہے۔ جو ہو اس میں کمی تو سبھی کچھ نامکمل ہے۔ نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھا، زکات اچھی، نہ جب تک کٹ مرو میں خواجہ یثرب کی عزت پر خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا۔ اور علامہ اقبال فرماتے ہیں کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ اور پنجابی شاعر میاں محمد وسع صاحب نے فرمایا کہ زیرا زبراں تے شدہ مداں شان نبی وچ آیاں، بے خبرانوں خبر نہ کائی، خاصاں رمضان سب پائیاں، لوکی مینوں آن ڈراندے رات قبر دی کالی، میں سنیا اتھے اس نے آنا مونڈے جس تے کملی کالی۔ اور وہ فرماتے ہیں کہ خش خش جنہ قدر نہ میرا تے میرے صاحب نو وڈائیاں، میں گلیاں دا روڑا کوڑا محل چڑھایا سایاں۔ اور یہ بنیادی طور پہ جو کام ہو رہا ہے، اور ہمیں اچھی طرح یاد ہے کہ یہ جب ہم نے سفر شروع کیا تھا تو ہم میں نے ظفر صاحب سے کہا، انہوں نے کہا کہ یہ ہم کام کر لیں گے۔ میں نے کہا کہ جس وقت آتش نمرود تیار ہوئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے تو ایک جو ہے وہ چڑیا اپنے منہ میں پانی کا جو ہے وہ قطرہ لے کے جا رہی تھی، تو حضرت جبریل علیہ السلام نے اسے کہا کہ بھئی یہ اتنے منو ٹنو آگ ہے، تم اس سے کس طرح بجھاؤ گی؟ تو اس نے کہا ایسی بات مجھے پتا ہے میں نہیں بجھا سکتی، لیکن بروز محشر میں اپنا نام جو ہے وہ آگ بجھانے والوں میں لکھوانا چاہتی ہوں، جلانے والوں میں۔ ہمارا یہ بھی پیغام تھا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اور میں دوبارہ شکر گزار ہوں آپ سب حاضرین کا، اور بالخصوص اپنے ہز ایکسلنسی جناب چودھری صاحب کا، انہوں نے انتہائی کسر نفسی سے کام کیا۔ آپ کو ہماری ان سے ملاقات جب ہوئی انہوں نے ہماری بڑی مہمان نوازی کی، ہمیں موقع دیا، اور یہ ان کی میں سمجھتا ہوں کہ نیت تھی کہ انہوں نے نان ججمنٹلی، ان کو نہیں پتا تھا کہ ہم کیا کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی وہ آپ باتیں کر رہے ہیں یہ ٹھیک ہے، میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی پرابلم ہو جائے گی۔ تھینک یو سو مچ، اور تھینک یو آل آف یو، وی آر ویری ویری گریٹفل۔ اب تیار ہے۔